हेलो नागपुर का अभी देख लीजिए, एक कस्टमर आया था मेरे पास OnePlus 9R मोबाइल लेके, ठीक है। क्या कंडीशन में दिया था सर आपने मोबाइल? मोबाइल बंद था, ठीक है, मोबाइल बंद था इनका, इनके आंखों के सामने मैंने रिपेयर करके दिया है। आपके आंखों के सामने रिपेयर किया, कितना खर्चा बचा? 3000 रुपए खर्चा बताया। सीपीयू का इशू था इसमें, सीपीयू का इशू था। मीन्स आप समझ जाइए, कोई भी डेट, अच्छा मेन बात यहाँ पे आपका डेटा भी सेफ है, कस्टमर का डेटा सेफ है यहाँ पे, ठीक है। तो जितने भी नागपुर वाले लोग हैं, अगर आपके मॉडल में, आपके मोबाइल में कोई मदरबोर्ड रिपेयरिंग का अगर प्रॉब्लम आता है तो आप मेरे पास लेके आ सकते हैं। सचिन मोबाइल, मोदी नंबर 3, सीताबर्डी, नागपुर। आपका काम आपके आंखों के सामने करके दिया जाएगा और तुरंत फास्ट।